क्या आप जानते हैं? जब हम छींकते हैं, तो सिर्फ छींक नहीं आती, बल्कि कुछ पल के लिए हमारा दिल भी थम सा जाता है। हाँ, बिल्कुल। छींक के दौरान दिल की धड़कन एक पल को रुक जाती है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? छींकने से पहले हमारे शरीर का प्रेशर तेजी से बदलता है। ये बदलाव वेगस नस को असर करता है, जो दिल की धड़कन को कंट्रोल करती है। ये नस दिमाग को एक सिग्नल भेजती है और दिल की रफ्तार एक पल के लिए बदल जाती है। अक्सर एक धड़कन रुक सी जाती है, पर घबराने की कोई बात नहीं। ये एक नॉर्मल और सेफ बॉडी रिएक्शन है। एंडिंग जो साथ सी और दिलचस्प बातों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।